सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। गाइस, आज हम बात करने वाले हैं स्क्रीन रिकॉर्डर पे वॉइस रिकॉर्डिंग कैसे करते हैं। तो सबसे पहले फ़ोन को ऊपर से नीचे की तरफ स्लाइड करते ही आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग का ऑप्शन देखने को मिलता है। इसको थोड़ी देर दबाए रखने पर ऐसा सेटिंग खुल जाएगा। फिर यहाँ पर साउंड सोर्सेस लिखा हुआ है, यहाँ पर क्लिक करते ही आपको ऐसा ऑप्शन दिखेगा। फिर आपको सिंपली माइक पे क्लिक करना है। सो दोस्तों, आपका सेटिंग हो चुका है। आप अब से रिकॉर्डिंग कर पाएंगे।